नमस्कार दोस्तों, मेरे चैनल टेक्नीशियन सपोर्ट में आप लोगों का स्वागत है। आप देख सकते हो मेरे पास एक आहूजा के DXC 1802 का एक एम्प आया था बनने के लिए। इसमें प्रॉब्लम था, साउंड कोई जोन में नहीं उठ रहा था और प्रॉब्लम था कि इसका पीछे जो स्विच रहता है ये स्टीरियो मोनो ब्रिज मोड में जो रहता है स्विच से प्रॉब्लम था और एक वॉल्यूम भी में ख़राब था जो मैंने अभी चेंज किया और मेरा ये सेट बनकर पूरी तरह तैयार है। तो गाइस, आप लोग ये जानने की मतलब चाह रख रहे होंगे कि मैं एम्प को प्रिपेयर करके उसके बाद वीडियो डालता हूँ, तो सही है। ऐसा है ना कि मेरे पास ये मैं सिंगल हूँ काम करने वाला और कोई है नहीं कि मैं लाइव काम करूँ और वीडियो बनाए। इस वजह से मैं बनाने के बाद आपको ये जानकारी देता हूँ, उसके लिए क्षमा मांगता हूँ आप लोगों से। कोशिश करूँगा कि आपको लाइव वीडियो दे सकूँ। और अभी आप देख सकते हो मेरा साउंड उठ रहा है पूरी तरह, लेवल लाइट भी जल रहा है। तो देख सकते हो ये आहूजा का 1802। इसमें जब मैंने चेक किया तो दोनों जोन का वोल्टेज सही से बन रहा था, प्रॉपर सब काम कर रहा था। तो आप प्रॉब्लम देख सकते हो, यहाँ पे जो स्विच लगी हुई है, ये वाली जो स्विच लगी हुई है यहाँ पे, ये मोनो मोड, ब्रिज मोड, स्टीरियो मोड का जो है उससे फॉल्ट था। तो साउंड तो बिल्कुल भी नहीं आ रहा था। तो अब मैंने उस स्विच को नीचे से देखा, प्रिंट छुटा हुआ था, प्रिंट को मैंने वेंट कर दिया। फिर मैं देखा कि इसका बी जोन में, ये जो बी जोन है इसका वॉल्यूम ख़राब था, तो मैंने वॉल्यूम चेंज किया, तो सेट मेरा ओके। तो धन्यवाद गाइस, इसी तरह का वीडियो के लिए मेरे चैनल टेक्नीशियन सपोर्ट 0.7 को सब्सक्राइब करें, वीडियो को लाइक करें। धन्यवाद।